दोस्तों उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैर खैरियत से होंगे। मोहम्मद यूसुफ बात करूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म और डेरा गाजी खान से। आज माशाल्लाह बेहतरीन और वीआईपी और आउट क्लास में अपने दोस्तों को नस्ल में आपने को दिखा रहा हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त और वीआईपी। बहुत मेरे दोस्तों की रिक्वेस्ट है यूसुफ भाई को हमें शेरा प्रिंट और नागरा बीतल और अबलग में नस्ल दिखाएँ। आज मैं आपको माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त और अच्छी नस्ल में अपने दोस्तों को दिखा रहा हूँ। वीडियो मेरी छोड़नी नहीं है, वीडियो मेरी पूरी देखनी है। इंशाल्लाह वीडियो में बहुत कुछ होने वाला है। वीडियो में बहुत ही मज़ा आएगा इंशाल्लाह। मैं आपको बहुत ही और अच्छी आपको आप इन्फॉर्मेशन के लिए बातें बताता हूं और जो आपको बातें की ज़रूरत होती है वो मैं आपको बताता रहता हूं। और बकरियां मैं आपको अच्छी क्वालिटी वाली बकरियां मैं आपको दिखाता हूं। बकरियां मैं दिखाता हूँ एक से बढ़कर एक बकरियां और वीआईपी और आउट क्लास नस्ल में अपने दोस्तों को दिखाता रहता हूँ। देखिए मेरे दोस्त, अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, आप सब्सक्राइब करें और 7 घंटे को प्रेस करें ताकि मज़ेदार वीडियो मैं अपने दोस्तों को दिखाता रहूँ। मेरे दोस्त बकरियाँ मैं आपको चला फिरा के दिखा रहा हूँ। चला फिरा के इस वजह से दिखाता हूँ, लेना देना एक नसीब और मुकद्दर की बात होती है दोस्त। और इस वजह से दिखाता हूँ चीज़ इसमें कन्फर्म हो जाती है। इस वजह से मैं अपने दोस्तों को चला फिरा के दिखाता हूँ। अब मेरे दोस्त वीआईपी और आउट क्लास नज़र अगर आपने और शहर में रखना चाहते हैं, शहर का ये चारा होता है, आप ऐसा बहुत सा चौकर गंदम मिक्स करके आप इनको डाल सकते हैं। अगर किसी भी और मालूमात और इन्फॉर्मेशन आपको ज़रूरत है, आप अगर ये लाजमी नहीं है आप हमसे जानवर लेंगे तो मैं आपको इन्फॉर्मेशन आपको बताऊँगा वरना नहीं बताऊँगा। नहीं मेरे दोस्त, ऐसा नहीं हो सकता। अगर आपने पहले के भी ऑलरेडी जानवर रखे हुए हैं, आप इन्फॉर्मेशन हमसे लाजमी लें और मालूमात लें। और अगर मालूमात है आप कामयाब हैं। मेरे दोस्त यही बात होती है। अगर आप फार्मिंग करना चाहते हैं आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त है। अगर 2022 के कुर्बानी का सीज़न लगाना चाहते हैं, आपको कुर्बानी का सीज़न के भी बकरे मिलेंगे और हर तरह के आपको चीज़ वीआईपी और आउट क्लास नस्ल मिलेगी। हर नस्ल माशाल्लाह इसमें एक से बढ़कर है कि अगर इसमें पूरी लाट आप लेना चाहते हैं, पूरी लाट का जो रेट होगा एक होगा। अगर इसमें चंद बकरियां लेना चाहते हैं, अलग लेना चाहते हैं, उनका जो रेट होगा एक नहीं होगा, अलग होगा। देखिए मेरे दोस्त, मैं आपको चलते फिरते दिखा रहा हूँ। अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल में बिस्मिल्लाह गोट फार्म अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, आप सब्सक्राइब करें, 7 घंटे से वो प्रेस करें ताकि मज़ेदार वीडियो मैं अपने दोस्तों को दिखा रहा हूँ। मेरे दोस्त देखिए माशाल्लाह, और ऊपर मेरे नंबर मौजूद है स्क्रीन के ऊपर, आप इन नंबर पे कॉल और व्हाट्सअप कर सकते हैं। आज से हमारे बिस्मिल्लाह गोट फार्म का वेट करते हैं। और 2022 की कुर्बानी के लिए बकरे भी लेना चाहते हैं, बकरे भी मिल सकते हैं। और मुंदरे लेना चाहते मुंदरे भी मिल सकते हैं। हर तरह के हमारे पास क्वालिटी मौजूद है। जिस तरह की भी आप क्वालिटी चाहते हैं आपको उसी तरह की आपको क्वालिटी मिलेगी। अगर आप 10 लें, 20 लें, 50 लें, 100 भी लें, जितना भी आपको दिल करे आप उतना ले सकते हैं। आए हमें खिदमत करने का मौका दें। मेरे दोस्त देखें, मैं आपको चलते फिरते बकरियाँ दिखा रहा हूँ। और ऐसे जानवर क्यों इस वजह से दिखाता हूँ, क्योंकि मेरे दोस्त लेना देना एक नसीब की बात होती है। इस वजह से मैं आपको दिखाता हूँ क्योंकि इसमें कन्फर्म हो जाते हैं जानवर कन्फर्म हो जाते हैं। अगर कार्गो कराना चाहते हैं, आल पूरे पाकिस्तान में मेरी कार्गो सर्विस मौजूद है, आप कार्गो भी करा सकते हैं। और खुद आना चाहते हैं, अच्छी बात है, मोस्ट वेलकम। में आए हमें खिदमत करने का मौका दे, आपको कार्गो भी कर सकता हूँ। आप वो इसी तरह आप खुद आएँ, देखभाल के चीज़ ले सकते हैं। और इसमें 1, 2, 4 लेना चाहते हैं ये भी मिल सकते हैं। अगर पूरी लाट आप लेना चाहते हैं तो पूरी लाट भी आप ले सकते हैं। हर तरह की हमारे पास क्वालिटी होती है। जिस तरह की भी आप क्वालिटी चाहते हैं आपको उसी तरह की क्वालिटी मिले। रेट के साथ मेरी वीडियो की रेट इसमें मैं लाजमी बताऊँगा। मेरी चीज़ भी वीआईपी और आउट क्लास है। अगर पूरी लाट आप लेना चाहें इंशाल्लाह मैं आपको मुनासिब और अच्छे रेट पे आपको देने वाला हूँ। और रब्ता मेरे साथ लाजमी करना है इंशाल्लाह। अल्लाह का खैर करें, मैं आपको अच्छी चीज़ आपको देने वाला हूँ। और हर बकरी इसमें एक से बढ़कर एक। मेरी लोकेशन डेरा गाजी खान है, जामपुर रोड, पुलछोरा, ये मेरी लोकेशन है। आप इस लोकेशन पे आप आ सकते हैं। अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, आप सब्सक्राइब करें, 7 घंटे और प्रेस करें ताकि मज़ेदार वीडियो मैं अपने दोस्तों को हर वक्त दिखाता हूँ। देखिए मेरे दोस्त, मैं आपको बकरियाँ दिखा रहा हूँ वीआईपी और आउट क्लास नस्ल का। हर बकरी इसमें एक से बढ़कर है माशाल्लाह। और अच्छी ब्रीड मैं आपको दिखा रहा हूँ, ऐसी किसी ने नहीं दिखाई होगी। आज जो मैं आपको ब्रीड आपको दिखाने वाला हूँ वीआईपी और आउट क्लास प्यारी नस्ल में आपको दिखाने वाला हूँ।